नमस्ते दोस्तों इस MK-12 इंजन को देखिए, एक ही जगह अटक रहा है। लेफ्ट साइड में घुमाओ तो कोई दिक्कत नहीं, जैसे ही हम उसको राइट साइड में घुमाते हैं तो ये एक जगह पर आके अटक जाता है। देख लिया आपने। ये देखिए कैसे ठक ठक का आवाज़ निकालता है। ये क्या प्रॉब्लम हो सकती है, चलिए खोल के देखते हैं। पहले मैग्नेट को खोल के देखते हैं। देखिए मैग्नेट में कोई दिक्कत नहीं, ये अंदर से ऐसा हो रहा है। इसका गियर टूटा हुआ है और कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि कंप्रेशन तो है। अगर कनेक्टिंग रॉड टूटा होता तो कंप्रेशन नहीं होता। देखिए गियर टूटा हुआ है, 2 गियर टूटा हुआ है। दोस्तों गियर पे कैसे फिट करते हैं, ये वीडियो मेरे चैनल में पहले से ही है, आप जाके देख सकते हैं। मैं आपका समय बर्बाद नहीं करना चाहता, क्योंकि ये वीडियो मैंने पहले बना चुका हूँ। आप जाके देख सकते हैं गियर कैसे फिट होता है। दोस्तों उसका गियर किस लिए टूटा ये भी पहले देखेंगे। हम पूरा उसका चैम्बर को निकालते हैं, उसके बाद देखते हैं गियर किस लिए टूटा है। ये देखिए दोनों दांत टूट गया, इसका 2 दांत टूट गए और इसका भी 2 दांत टूट गए। लेकिन ऐसा क्यों हुआ? ऐसा तो नहीं होना चाहिए। दोस्तों कनेक्टिंग रॉड में जो पिन लगता है, अगर वो निकल जाए गियर में फंस जाएगा। ये देखिए ये चिरा पिन लगा हुआ है गवर्नर में, एक साइड में है चिरा पिन, दूसरे साइड में नहीं है। यही चिरा पिन जब टूटा तब जाके गियर में फंस गया, इसलिए गियर टूटा, नहीं तो गियर कभी टूटता नहीं है। इसी वजह से गियर टूटता है और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो में मिलते हैं।